इसके सो फिर से आपके लिए एक छोटा मिनी ब्लॉग लेके आ चुका हूँ। आज हम दिखाएंगे आपको, मेरा बाइक दिखाएंगे। देख सकते हो मैं खेत में लेके आ चुका हूँ। ये कौन सा बाइक है कमेंट करके बताओ। देखो इसका नाम देख लो भाई, इसका नाम देखो भाई, कैसा लग रहा है लुक आपको। कमेंट स्टार्ट करके दिखाता हूँ। रुक कैसे न्यूट्रल है ना, रुक जरा। गियर में है भाई। आपको अभी साउंड चेक कराता हूँ। अरे भाई स्टार्ट ही नहीं कर